Dear students, good morning to all of you. Today, I am going to take you through a virtual tour of the various facilities available in welding lab of our departments. The purpose of this lab to make you feel practical applications of different welding and also identify welding tool and their operation. In this virtual lab class, we also perform lab experiment to make butt joint through the manual arc welding process. Students, this is our welding technology lab. In the first of all, in the welding technology lab, today I will describe about the welding and then their tools and the different type of welding. So we know that welding is the material joining process which produce coalescence of material by heating them to suitable temperature with or without the applications of pressure, or by the applications of pressure alone and with or without the use of the filler material. It is the use for the making the permanent joint. It is used in the manufacture of automobile, bodies, aircraft, frame, railways, wagons and etc. And we know that on the basis of phase, welding is classified into the three categories. First one, the solid state welding. Second one, liquid state welding. And third one, solid liquid state welding. Solid state welding is also known as the heterogeneous welding process. Liquid state welding is called the homogeneous welding process, or liquid solid liquid state welding is called the heterogeneous welding process. So here I discuss only liquid state welding, under which arc welding, which just like a TIG welding or the stainless metal arc welding. Friends, before we start arc welding process, you know about a different welding tools which used in the welding process. ये फ्लैट सीजर और ये हैक्सो, ये वायर ब्रश, बॉल पिन हैमर और टॉम्स, कंची इसको बोलते हैं, चिपिंग हैमर, हैंड ग्लव, हैंड स्पिन, हैंड स्पिन जॉब, और ये जॉब का एनएस प्लेट माइल मटेरियल का ये जॉब है, ये पाँच इंच पे इसको डबल भी करके एज प्रिपरेशन करके इसका बट जॉइंट बनाते हैं, और इसी पर लेप जॉइंट बनाते हैं जो इस सेंसर है, और ये टी जॉइंट हुआ, ये इलेक्ट्रोड हुआ जिसको वेल्डिंग रॉड भी बोलते हैं, और जिसको वेल्डिंग किया जाएगा, और इलेक्ट्रोड के ऊपर जो कोटिंग किया हुआ प्लस कोटेड इलेक्ट्रोड है, कोटेड है बेयर इलेक्ट्रोड और कोटेड इलेक्ट्रोड जो होता है इसको बेयर इलेक्ट्रोड बोलते हैं, और कोटिंग किया हुआ को कोटेड इलेक्ट्रोड बोलते हैं। ये फ्लक्स है, फ्लक्स का फंक्शन है कि बाहरी वातावरण को ऑब्जर्व, वेल्डिंग बीड सही हो और बाहरी वातावरण को मैंने रोकता है, फ्लक्स का ये काम है। दिस इज टिग वेल्डिंग, इट इज ऑल्सो कॉल्ड अ गैस कंडक्शन आर्क वेल्डिंग। इन दिस वेल्डिंग प्रोसेस इट इज आर्क वेल्डिंग प्रोसेस इन दिस वेल्डिंग प्रोसेस इज होल्डर्स which connect the electrodes. Generally here tungsten electrode is used, and this is a cylinder, gas cylinder, mainly the argon gas is used for the for prevent the atomic contaminations, and this is a power supply. Okay, arc welding process, generally we know that the arc dear students, this is the one of the another arc welding process. It is called
centimeter arc welding process, and it is generally used in the our daily life. And it is same phenomena, just two electrodes and workpiece, but here flux is in this electrode is coated with the flux. Here flux, for the purpose of the flux is, the purpose of the flux is act as the deoxidizer. It is due to the presence of the graphite and alumina. And second one is it prevents the atmospheric contamination by forming the slag due to the presence of titanium oxide, iron oxide or silicon oxide. And it also act as the stabilize the arc due to the presence of calcium oxide, sodium oxide, and it prevent heat loss. So our next work, the job preparation through the this manual arc welding process. हम बनाएंगे बोर्ड ज्वाइन, उसके पहले क्वेश्चन क्या क्या लेना है, क्या क्या सेफ्टी है जो लेना है, पहले हैंड ग्लव्स पहनेंगे, उसके बाद इलेक्ट्रोड लेंगे, चिपिंग हैमर लेंगे और हैंड स्क्रीन लेंगे और हम लोग अब बोर्ड ज्वाइन करेंगे। उससे पहले मशीन में ही ऑन करेंगे, उसके बाद बोर्ड ज्वाइंट बनाने के पहले क्या करेंगे, मशीन जो स्टार्ट करना है जब उसके लिए हम लोग मशीन को स्टार्ट करेंगे, फिर और उसके बाद इलेक्ट्रो उसके बाद होल्डर को लेंगे और अर्थ क्लैंप को यहाँ पे अर्थ करेंगे, अर्थ क्लैंप को जॉब ई पे अर्थ क्लैंप लगाएंगे जहाँ से हम जॉब बोर्ड ज्वाइंट बनाएंगे स्टार्ट करेंगे। उसके बाद बट जॉइंट के पहले क्या है कि 2 MS प्लेट इसमें एच प्रिपरेशन करते हैं, डबल भी बनाते हैं और एक साइड में एक स्टूडेंट वेल्ड करेंगे और एक साइड में एक स्टूडेंट वेल्ड करेंगे। तो ये इसमें पहले क्या सबसे प्रथम करेंगे, जब इस जॉब को रखेंगे इसको चाका मारते हैं, इसको स्पॉट वेल्ड बोलते हैं, जिससे कि ये वेल्डिंग करने के बाद फैले नहीं। तो ये बट जॉइंट बनाने जा रहे हैं तो ये इसमें चाका पहले लेते हैं, आर्क स्ट्राइकिंग पहले बट जॉइंट बनाने के पहले टाका मारने के पहले आर्क को स्ट्राइकिंग कर लेंगे, आर्क गिराना सीख लेंगे। आर्क गिराने के बाद जो है उसके बाद इसका ये पर टाका हो गया साइड में चाका लगाएंगे, चाका लगाने के बाद क्या होता है, चाका का मेन जो है फंक्शन क्या, प्रोसेस क्या है कि माने जब जो वेल्ड करेंगे तो उसमें क्या है कि वो फैलने नहीं देगा, ठीक है सर, वेल्ड कर रहे हैं, ये बस जम बना रहे हैं। ये बट जॉइंट हो गया, इसके बाद समसी से सरसी से क्रम जॉब को पकड़ेंगे, लाइक सरसी टोंग, ये टोंग्स हो गया, इसको हिंदी में समसी बोलते हैं, सरसी भी बोलते हैं। और उसके बाद क्या, ये ग्रम जॉब को पकड़ना है,
क्रम जो पकड़ने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, और उसके बाद जो है फिर उसके बाद जो है वेल्ड करने के बाद जो जॉब थोड़ा ठंडा हो जाएगा उसके बाद इसका हम लोग चिपिंग करते हैं। चिपिंग के बाद देखते हैं कि वेल्डिंग बिल्ड कैसा है, कैसा वेल्ड हुआ है। ये चिपिंग कर रहे हैं हम लोग। स्लैग जिसको है कि हम लोग चिपिंग करते हैं, स्लैग को हटाते हैं जिससे कि वेल्डिंग बिल्ड ठीक से वेल्ड हुआ है कि नहीं, इसको हम लोग चेक करते हैं, देखते हैं। ये चिपिंग हो गया, स्लैग को हटा दिए। उसके बाद इसका वायर ब्रश करते हैं हम लोग, वायर ब्रश से क्लीनिंग करते हैं, सफाई करते हैं वर्क पीस को, कहीं पे स्पैटर नहीं रहे। और ये दाना दाना जो छोटा छोटा सा रह जाता है इसको स्पटर बोलते हैं, और इसको फिर वायर ब्रश से साफ करने के बाद इसका हम लोग चिपिंग फिर करके चिपिंग से स्पटर को हटाते हैं। तो जॉब क्लीनिंग के लिए ठीक बट ज्वाइंट हो गया, ये आपका बट ज्वाइंट कंप्लीट हो गया, पूरा हो गया। इस तरह बट ज्वाइंट बनता है। Friends, this is our final product of the butt joint through the silver metal arc welding process. And the next class, this joint will be produced by the TIG welding. Thank you.